एक बार 3 आदमी स्टेशन की तरफ भाग गया हुए, तो ट्रेन के ड्राइवर ने देखा कि 3 सवारी भाग गया हूँ, तो 1 सेकंड खातर उसने रोक ली वो ट्रेन। मतलब रुक तो रही थी, चलाई को नहीं। तो सवारियों ने देखी टाइम हो रहा है, सिट्टी बाज ली और ड्राइवर चलान था क्यों को नहीं। तो फिर उन्होंने देखे भाई सवारी बच जाऊँ, वो सब करने लगे भाग लो भाग लो। ड्राइवर ने सोची ईब तो आए जाएंगे लो वसी लिए चढ़ लेंगे, चाल दी धीरे धीरे चला ली। भाग भूकिन 2 चढ़ गए और वो सांस सूस तारन लग गए, बेहोश से उड़ने हो रहे थे। सवारी कुछ कौन बोली। जब थोड़े थोड़े होश में आया अगले स्टेशन पे तो बोले भाई तुमने बहुत हिम्मत मारी, बहुत हिम्मत मारी, 2 तो चढ़ गए, तम ही वो रह गया एक साथी तरह। नहीं बोले भाई नाश हो गया। बोले क्या हो गया। बोले उन्हें तो छोड़ना आए थे हम तो फालतू। हाँ वो गया रे।